In this video lecture, we are going to start our next lesson, lesson number 14, algebraic formula and expansion of squares. See student, algebraic formula means यहाँ पे see this is very important lesson. यहाँ पे आपको some algebraic formula आपको यहाँ पे सीखना है student, and it is very important और इसका use आपको ईच एंड एवरी स्टैंडर्ड में यहाँ से आपको लगेगा इन सेवेंथ इन एट इन नाइन्थ एंड एज वेल एज इन टेंथ स्टैंडर्ड. सो और यहाँ पे आपको सिर्फ स्क्वायर एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर इस फॉर्मूले को आपको यहाँ पे स्टडी करना है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज अल्जेब्रिक फॉर्मूला एंड एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर. सी स्टूडेंट, इसी लेसन इसी स्टैंडर्ड में हमने देखा था अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एंड ऑपरेशन ऑन देम. व्हाट आर अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन? Combination of numbers, variables connected by sign. This total combination is called as a algebraic expression. जिसमें variable means yes any English alphabet from A to Z. They are called as variable which do not have a fixed value. जिनकी खुद की fixed value नहीं होती है. According to sum, according to the expression, its value changes. They are called as a variable, very variable. Now constant, that means numbers. We know number have fixed value, 3 value. See all numbers, all means real numbers. इनमें rational भी आएंगे, natural भी आएंगे, whole number, all number. Okay? And sign, which sign? All four mathematical sign, plus, minus, multiplication and division. The combination of all is called as algebraic expression. तो हमने देखा था how to add algebraic expression का addition कैसे होता है, how to subtract and as well as how to multiply algebraic expression. तो यहाँ पे आपको mainly multiplication का देखना है student. So the product of algebraic expression is called as expansion. Expansion मतलब उसको expand करना, उसको break करना, expand करना. So product of algebraic expression is called as expansion or expanded form of the given expression. जो भी expression होगा उसको expand करना. Expand करना means multiplication. So यहाँ पे square, we know what is square. Pythagoras theorem में हम देखा था square. Any number multiplied by itself gives you square. एक ही नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करेंगे means power 2 raised to 2 is called as square. So what is the expansion of square? Means product of square without multiplying. Product मतलब multiplication करके हमको मिलता है, but there are some square जिसको हम without multiplying उसको ही कहते हैं formula. Without multiplying, direct अगर इस form में रहा तो इसका answer ऐसे आएगा without any multiplication. Okay? So कैसे ये formula start हुआ है, कैसे इसको prepare किया है, let's see in one example. See student, before going to start this lesson, यहाँ पे आपको again थोड़ा सा recall करना होगा कि how to multiply, how to add and how to subtract the algebraic expression. Algebraic expression, suppose it is 3x. It is an algebraic expression because here x is a variable, 3 is a number. So if a number is connected to variable, then it is called as not number. It is called as coefficient. Coefficient of x is plus 3. Suppose there is no sign 3 ke aage, to yahan pe plus. So coefficient of x is 3. And what is the sign between 3 and x? Any number and variable, always there is multiplication. So 3x means nothing but 3 multiplied by x. Okay? So how to multiply numbers ka to multiplication mein aata hai student. See, for multiplication hum dekhte nahi hai ke whether the terms are like or not. Like or not, very important student. For addition as well as for subtraction, ये दो operation के लिए what
वी रिक्वायर्ड लाइक टर्म्स. वी रिक्वायर्ड लाइक टर्म्स टू बी एडेड और टू बी सब्सट्रैक्टेड. इफ दे आर नो लाइक टर्म्स वी कांट एड एंड वी कांट सब्सट्रैक्ट. देन व्हाट इज लाइक टर्म्स? लाइक टर्म्स अ टर्म, टर्म मतलब जिसमें नंबर होगा, वेरिएबल होगा, साइन होगा, टोटल. अ नंबर विच हैविंग सेम वेरिएबल ऑफ सेम पावर और सेम इंडेक्स. फॉर एग्जाम्पल सपोज हियर 4x. If I take 5x, yes, these two are algebraic expression. In the both the expression, variable is same. Here x, also the power of x, power matlab raise 2. Nothing means 1. Yahan bhi 1 hai, yahan bhi 1. Then in that case, we can add this. Hum inka addition kar sakte hain. Aur kaise hoga addition? See, again addition mein variable does not take any part. एडिशन में वेरिएबल या सब्सट्रैक्शन सेम. प्लस रहा तो एडिशन करेंगे, माइनस रहा तो सब्सट्रैक्शन करेंगे. फॉर एडिशन एंड फॉर सब्सट्रैक्शन फर्स्ट इंपॉर्टेंट इज लाइक टर्म्स. लाइक टर्म मींस सेम वेरिएबल ऑफ सेम पावर. फिर कैसे होगा एडिशन? ओनली एडिशन ऑफ देयर कोएफिशिएंट. उनके कोएफिशिएंट का प्लस रहा तो एडिशन होगा, माइनस रहा तो सब्सट्रैक्शन होगा. वेरिएबल डज नॉट टेक एनी पार्ट इन एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन. तो फिर उनका क्या होता है? सी इन बोथ एक्स, सो आंसर में ए ओनली वन एक्स. नाउ व्हाट इज कोएफिशिएंट ऑफ एक्स? हियर 4, हियर 5. 4 को भी कुछ नहीं मतलब प्लस है, यहाँ 5 को भी प्लस है, तो प्लस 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 होता है. 4 प्लस 5 इज 9x. तो 4x प्लस 5x इज ओनली 9x. यहाँ पे वेरिएबल को कुछ नहीं किया है, दोनों में जो कॉमन है राइट एज इट इज. नाउ सिमिलरली सपोज 5x² माइनस x² आर दीज टू अ लाइक टर्म्स. ये लाइक टर्म्स है तभी सब्सट्रैक्शन होगा. लाइक टर्म के लिए क्या चेक करेंगे? वेरिएबल एंड इट्स पावर. x x सेम वेरिएबल. अगेन रेस टू टू मीन्स उनका पावर भी सेम है. मीन्स दीज टू आर लाइक टर्म. और लाइक टर्म का एडिशन भी होता है, सब्सट्रैक्शन भी होता है, बट ओनली ऑफ कोएफिशिएंट. सो हियर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट 5, हियर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट नथिंग मींस 1. सो 5 माइनस 1 इट इज 4 एंड बोथ द कॉमन वेरिएबल एक्स स्क्वायर. सो द आंसर इज 4x². हाउ? ओनली कोएफिशिएंट. हियर 5, नथिंग मींस 1, 5 माइनस 1 4, बोथ द कॉमन वेरिएबल x². इज दैट क्लियर? नाउ टोटली अपोजिट फॉर मल्टीप्लीकेशन. आगे हमको इसकी जरूरत है फ्रेंड, मल्टीप्लीकेशन. सो वी कैन मल्टीप्लाई एनी टर्म विथ एनी. यहाँ पे हम चेक नहीं करेंगे वेदर द टर्म्स आर लाइक और नॉट, डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन होता है एनी वे. फॉर एग्जाम्पल 4x मल्टीप्लाई बाय हियर 5y, बोथ द वेरिएबल आर डिफरेंट. यहां भी मल्टीप्लीकेशन होगा. हाउ? जैसे हम करते हैं पहले साइन का, मतलब यहाँ पे एक नंबर को कुछ साइन होगी तो साइन का मल्टीप्लीकेशन. साइन का मल्टीप्लीकेशन सेम साइन रहा तो प्लस आएगा, अपोजिट साइन रहा तो माइनस. मीन्स अगर प्लस नंबर का मल्टीप्लीकेशन प्लस या माइनस नंबर का मल्टीप्लीकेशन माइनस, लेकिन आंसर को आएगा प्लस. नाउ अगर अपोजिट रहा, 1 पॉजिटिव 1 निगेटिव 1 निगेटिव 1 पॉजिटिव, तो आंसर को निगेटिव आए. ओके, देन नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन जैसे हम करते हैं, एंड देन वेरिएबल का. अगर वेरिएबल डिफरेंट डिफरेंट है तो सिर्फ उनको एक साथ लिखना है. फॉर एग्जाम्पल हियर फर्स्ट यहाँ पे प्लस प्लस रहा तो नो नीड टू राइट. 4 5 20. Now here x, here y, both the variable are different, so only combine x, y. So the answer is 20xy. Multiplication. Suppose 4x multiply by 4x². अब ये तो लाइक नहीं है ना, यहाँ पे x का पावर 1, x का पावर 2. बट मल्टीप्लीकेशन में है, चेक नहीं करना है कि लाइक है कि अनलाइक है, डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन. फर्स्ट साइन अगेन बोथ आर पॉजिटिव, नो नीड टू राइट पॉजिटिव. नाउ हियर 4, हियर 4, 4 4 16. नाउ हियर वेरिएबल आर सेम,
हियर ऑल्सो एक्स, हियर ऑल्सो एक्स, बट तो मल्टीप्लीकेशन में अगर इक्वल वेरिएबल हैं तो उनके पावर का एडिशन होगा। यहाँ पे कुछ नहीं, डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल ओनली कंबाइन, एक्स वाई एक साथ लिखेंगे, बट हियर वेरिएबल आर सेम, हियर एक्स, हियर एक्स, तो उनके पावर का एडिशन होगा। ऑलवेज रिमेम्बर इन मल्टीप्लीकेशन पावर का इज बेस, अगर वेरिएबल इक्वल है तो उनके पावर को एड करेंगे। हियर एक्स का पावर कितना है स्टूडेंट, नथिंग मीन्स वन, हियर टू, तो यहाँ का वन यहाँ का टू, टोटल हाउ मेनी एक्स हो गए फिर, एक्स रेस टू थ्री। इज दैट क्लियर, ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड, समझ में आ गया, ये ऑलरेडी हुआ है हमारा इन अलजेब्रिक एक्सप्रेशन एंड ऑपरेशन ऑन देन, तो सिंपल यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन। सो हियर स्टूडेंट आपको एक्सपांशन ऑफ स्क्वेयर्स, स्क्वेयर मीन्स रेस टू टू, फॉर एग्जाम्पल एनी टू वेरिएबल एक्स प्लस वाई ब्रैकेट स्क्वेयर, दिस इज अ स्क्वेयर, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन का स्क्वेयर, तो इसको हमको एक्सपांड करना है, मीन्स प्रोडक्ट लेना है, एक्सपांड मीन्स प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लीकेशन। सो यहाँ x प्लस वाई हाउ मेनी टाइम्स, रेस टू टू मीन्स x प्लस वाई मल्टीप्लाई विथ x प्लस वाई, है ना, रेस टू टू मीन्स x प्लस वाई मल्टीप्लाई बाय x प्लस वाई, बराबर है ना। नाउ अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन यहाँ तो हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं बट विदाउट मल्टीप्लीकेशन इसका हम एक्सपांशन लिख सकते हैं। सी कैसे लिखते हैं, पहले हम इसको मल्टीप्लाई करके देखेंगे एक्सपांशन क्या आता है, इसका एक्सपांशन क्या आएगा। सी मल्टीप्लीकेशन और टू ब्रैकेट मल्टीप्लीकेशन स्टूडेंट, सो हाउ टू मल्टीप्लाई टू ब्रैकेट, फर्स्ट टर्म ऑफ फर्स्ट ब्रैकेट, यहाँ पे पहला क्या टर्म है एक्स, उसको मल्टीप्लाई करेंगे सेकेंड ब्रैकेट से, पूरा ब्रैकेट एक्स प्लस वाई, फर्स्ट ब्रैकेट का फर्स्ट टर्म मल्टीप्लाई होगा सेकेंड से। नाउ इन फर्स्ट व्हाट इज रिमेनिंग, एक्स तो चला गया, प्लस वाई अगेन मल्टीप्लाई विद दिस होल, क्या किया स्टूडेंट यहाँ पे हमने, मींस एक्स से ये होल ब्रैकेट को, अगेन वाई से होल ब्रैकेट को, फर्स्ट ब्रैकेट को डिवाइड किया है फर्स्ट टर्म के साथ सेकेंड टर्म के साथ, फर्स्ट ब्रैकेट दिस इज द फर्स्ट टर्म सेकेंड टर्म, तो फर्स्ट टर्म को भी सेकेंड ब्रैकेट से, सेकेंड टर्म को भी सेकेंड ब्रैकेट से मल्टीप्लाई, यू ऑलवेज रिमेम्बर इन दिस वे वी मल्टीप्लाई टू ब्रैकेट्स, हाउ पहला जो भी रहेगा उसको मल्टीप्लाई सेकेंड, अगेन व्हाट इज रिमेनिंग विथ साइन, प्लस वाई टेक प्लस वाई अगेन दिस, ओके नाउ मल्टीप्लाई, मल्टीप्लीकेशन अभी हमने देखा था एक्स मल्टीप्लाई विथ एक्स, सेम वेरिएबल पावर का एडिशन, हियर पावर वन, हियर पावर वन, वन और वन, एक्स रेस टू टू, एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स, एक्स रेस टू टू, व्हाट इज साइन हियर, प्लस एक्स मल्टीप्लाई बाय वाई, बोथ आर डिफरेंट वेरिएबल, एक्स वाई मल्टीप्लीकेशन सिर्फ कंबाइन होगा एक्स वाई, साइन प्लस वाई मल्टीप्लाई विथ एक्स, सी जब भी मल्टीप्लाई करेंगे अल्फाबेट में लिखेंगे, वाई मल्टीप्लाई बाय एक्स बोथ आर डिफरेंट, तो सिर्फ मिलाना है इनको, तो एक्स पहले लिखेंगे बाद में वाई, वाई एक्स या एक्स वाई, प्लस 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 वाई विथ वाई, वाई विथ वाई, वाई का पावर वन, वाई का पावर वन, वन और वन, वाई प्लस टू। सी पहले हमने फर्स्ट ब्रैकेट को ब्रेक किया, फिर ईच टर्म को होल ब्रैकेट से मल्टीप्लाई किया, मींस हियर एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई, एक्स को वाई से भी मल्टीप्लाई, वाई को एक्स से मल्टीप्लाई, अगेन वाई को वाई से मल्टीप्लाई, दिस टू सेम पावर का एडिशन, डिफरेंट डिफरेंट ओनली कंबाइंड, प्लस अगेन डिफरेंट डिफरेंट ओनली कंबाइंड, वाई एक्स और यू कैन राइट एक्स वाई, y y y square. Now see these are like terms, student.
यहाँ भी एक्स हुआ है, यहाँ भी एक्स हुआ है, बीच में एडिशन है तो हम इसको ऐड कर सकते हैं। एक्स स्क्वायर एज इट इज, सी यहाँ का कोई फीचर नथिंग मीन्स वन एक्स वाई प्लस वन एक्स वाई टोटल 2xy। एडिशन कैसे होता है? एडिशन में वेरिएबल जो कॉमन होता है वन टाइम, इसका कोएफिशिएंट, इसका कोएफिशिएंट 1 प्लस 1 2xy प्लस y स्क्वायर। सो दिस इज द एक्सपांशन, एक्सपांशन ऑफ दिस x स्क्वायर प्लस 2xy प्लस y स्क्वायर। तो कोई भी अगर इस फॉर्म में है, यहाँ पे एक्स वाई की जगह पर कोई भी ले सकते हो, कोई भी नंबर, सपोज ए प्लस बी ब्रैकेट स्क्वायर होल ब्रैकेट स्क्वायर, तो उसका एक्सपांशन कैसे आएगा? सो नाउ स्टूडेंट यूजिंग दिस, नाउ टेल मी द एक्सपांशन ऑफ ए प्लस बी ब्रैकेट स्क्वायर कैसे आएगा। एक्स प्लस वाई की जगह पे मैंने ए प्लस बी, तो यहाँ जहां भी एक्स है वहां पे ए आएगा और जहां वाई है वहां पे बी आएगा। तो द एक्सप्रेशन बिकम सी, कैसे करना है, बहुत ही सिंपल है इसका एक्सपांशन। फर्स्ट का स्क्वायर ए का स्क्वायर, फिर यहाँ पे साइन कौन सी है प्लस, नो इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन 2ab, लास्ट में ऑलवेज प्लस, ऑलवेज प्लस इसका स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर यहाँ पे साइन प्लस है, प्लस इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन, डिफरेंट डिफरेंट है तो सिर्फ कंबाइन करेंगे 2xy, लास्ट में हमेशा प्लस आएगा और उसका स्क्वायर, मीन्स फर्स्ट का स्क्वायर लास्ट में सेकंड का स्क्वायर, और बीच में क्या आएगा, ये तीनों का मल्टीप्लीकेशन, और जो टर्म्स रहेंगे 2 मल्टीप्लाई विथ x मल्टीप्लाई विथ y मीन्स 2xy। Is that clear all of you student? This is the expansion. Same way for minus. Suppose instead of x plus की जगह पर x minus रहेगा. So what will be the answer student? Answer, see इसका answer ये है. तो इसका answer क्या आएगा? वैसे ही आएगा. सिर्फ यहाँ पे plus थे तो first sign plus. तो यहाँ पे minus है तो first sign minus. लेकिन second ऑलवेज प्लस, सेकेंड साइन हमेशा प्लस ही आएगी। तो इसका एक्सपांशन क्या होगा? इसका एक्सपांशन एक्स का स्क्वायर, यहाँ पे साइन माइनस है, माइनस तीनों का मल्टीप्लीकेशन 2 मल्टीप्लाई बाय एक्स, 2 मल्टीप्लाई बाय वाई, 2xy, 2xy, यहाँ पे प्लस रहो या माइनस रहो लेकिन लास्ट में हमेशा प्लस ही आएगा ना, इसका स्क्वायर, फर्स्ट इसका स्क्वायर, लास्ट में इसका स्क्वायर, और बीच में आएगा इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन। और प्लस के लिए क्या था स्टूडेंट, प्लस के लिए कैसे किए थे हमने, इसका स्क्वायर यहाँ पे प्लस है, प्लस तीनों का मल्टीप्लीकेशन 2xy, और लास्ट में हमेशा प्लस इसका स्क्वायर। सो दीज आर द एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर, these are the expansion of square. Is that clear all of you student? ये आपको by heart होना चाहिए। Any आप जब भी देखेंगे a number in this form, a bracket ऐसा square वाला है तो आप उसको expand करेंगे, और ये formula भी हो सकता है, it is a formula. So what is the formula? First see actually इसको हम और एक method से भी find कर सकते हैं, बाय ड्रॉइंग द स्क्वायर, जैसा कि आपके टेक्स्ट बुक में है, हम वो भी अभी सॉल्व करेंगे। नाउ स्टूडेंट फर्स्ट यू हैव टू राइट एक्सपांशन ऑफ, सी आपको ये एक पेज पे लिखना है स्टूडेंट, ऑन फर्स्ट पेज फर्स्ट टू फॉर्मूला, अगेन और है तो फर्स्ट टू तो आपको बाय हार्ट होने चाहिए। What is the first formula? Expansion of which solid square? X plus y bracket square. कोई भी number ऐसे form में है, दो number है plus है और raised to 2 है, या कोई भी दो number है बीच में minus है, bracket whole bracket square.
सो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसका एक्सपांशन कैसे आता है स्टूडेंट, दोनों सेम है, सिर्फ साइन का चेंज है एक टाइम। कैसे करना है स्क्वायर एक्सपांड, कैसे करना है, जो भी यहाँ पे रहेगा उसका स्क्वायर, यहाँ पे एक्स है एक्स का स्क्वायर, यहाँ की साइन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे प्लस तो यहाँ पे प्लस, देन जो भी टर्म्स रहेंगे सबका मल्टीप्लीकेशन, टू मल्टीप्लाई विथ एक्स मल्टीप्लाई विथ वाई, तो डायरेक्ट आता है टू एक्स वाई, और यहाँ पे प्लस रोक एनी नंबर एनी साइन, लेकिन यहाँ पे हमेशा प्लस ही आएगा, सेकेंड नंबर हमेशा प्लस आएगा। यहाँ पे प्लस क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस, यहाँ पे प्लस क्यों आया, फॉर्मूले में ही प्लस है। ओके नाउ देन लास्ट में क्या आएगा, हमने इसका स्क्वायर लिया, इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन, अब इसका स्क्वायर वाई स्क्वायर, नाउ दिस सिर्फ यहाँ के प्लस की जगह पे माइनस, रिमेनिंग ऑल सेम, एक्स स्क्वायर यहाँ प्लस था फॉर्मूले में प्लस आया, यहाँ माइनस है फॉर्मूले में माइनस, टू एक्स वाई, नाउ अगेन यहाँ पे प्लस ही आएगा स्टूडेंट, तो दीज आर द एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर। इफ टू नंबर्स और टू एक्सप्रेशन, कोई भी नंबर भी हो या एक्सप्रेशन, एनी अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, प्लस हो या माइनस हो, और रेस टू टू मीन्स ये स्क्वायर, तो उसको ऐसे एक्सपांड करेंगे, ऐसे एक्सपांशन होगा। इज दैट क्लियर ऑल ऑफ यू स्टूडेंट, बोथ आर सेम, सिर्फ प्लस रहा तो फर्स्ट टाइम प्लस आएगा, माइनस रहा तो फर्स्ट टाइम माइनस। ओके नाउ ये फॉर्मूला कैसे, राइट डाउन दिस वेरी इंपॉर्टेंट एक्सपांशन, कैसे फाइंड किया है, अगेन वी कैन सॉल्व इट बाय स्क्वायर, यू नो स्क्वायर ऑल फोर साइड्स आर इक्वल, सो उसको ऐसे भी फॉर्म किया है। सी स्टूडेंट बहुत ही सिंपल है, फर्स्ट ड्रॉ ए वन स्क्वायर ऑफ साइड एक्स प्लस वाई, ऐसा स्क्वायर है जिसका साइड एक्स प्लस वाई है, फर्स्ट टेक अ स्क्वायर, स्क्वायर ऑल फोर साइड्स आर इक्वल, दिस वन सपोज दिस इज द स्क्वायर पी क्यू आर एस, नाउ द साइड ऑफ दिस स्क्वायर इज एक्स प्लस वाई, ईच साइड पी क्यू एक्स प्लस वाई, पी एस एक्स प्लस वाई, एक्स प्लस वाई एस आर एक्स प्लस वाई, क्यू आर एक्स प्लस वाई। ओके बिकॉज स्क्वायर हैज ऑल फोर साइड इक्वल, नाउ सपोज इफ आई डिवाइडेड इन टू फोर रेक्टेंगल्स, सी स्टूडेंट मैंने क्या किया है, उसको फोर रेक्टेंगल्स में डिवाइड किया है, फर्स्ट रेक्टेंगल, नाउ सेकेंड, दिस इज रेक्टेंगल फर्स्ट, ओके एंड दिस इज रेक्टेंगल सेकेंड, दिस इज रेक्टेंगल थर्ड, फर्स्ट सेकेंड थर्ड एंड दिस इज रेक्टेंगल फोर्थ, वी नो ई ट्रायंगल हैज ऑल रेक्टेंगल, ईच स्क्वायर, स्क्वायर का लेंथ कैसे है, सपोज इट इज एक्स वाई, दिस इज एक्स वाई, एक्स वाई, एक्स
y. Means x plus y, x plus y, x plus y, x plus y. All four sides are equal. Now, a triangle. See. कैसे सॉल्व करना है सी स्टूडेंट यहाँ पे वी नो एरिया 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 ऑफ स्क्वायर व्हाट इज द नेम ऑफ स्क्वायर पी क्यू आर एस व्हाट इज द एरिया ऑफ स्क्वायर साइड क्या है एरिया का स्क्वायर का एक्स प्लस वाई एक्स प्लस वाई एक्स प्लस वाई एक्स प्लस वाई टोटल साइड ना पी क्यू साइड लेकिन पी क्यू में दो पार्ट है तो दोनों को मिलाकर वो साइड आएगा एंड वॉट इज द फॉर्मूला ऑफ एक्स प्लस एरिया ऑफ ए स्क्वायर साइड मल्टीप्लाई विद साइड साइड मल्टीप्लाई विद साइड नाउ व्हाट इज द साइड पी क्यू कोई भी साइड तो लेकिन साइड की वैल्यू क्या है एक्स प्लस वाई एक वन साइड मल्टीप्लाई विद एक्स प्लस वाई सेकेंड साइड देन x plus y, x plus y, x plus y, bracket, square. Side square. Side is what? X plus y, uska square. Area of a square ka formula kya hai? Area of any square is side square. But what is side? X plus y, uska square. Okay? Now, ye to humne find kar liya. Again, from figure, ya from diagram, or from figure. What is area of square PQRS? ये PQRS का area कैसे आएगा ऐसे बन सकता है ना area of rectangle first, area of rectangle second, area of rectangle third, area of rectangle fourth, सबको add कर देंगे तो भी क्या आएगा area of a square. हम ऐसे भी निकाल सकते हैं ना तो ऐसे निकालेंगे हम area of square PQRS is equals to area of rectangle first plus area of rectangle second plus area of rectangle third plus area of रेक्टेंगल फोर्थ ये सबको मिलाने पर भी क्या आएगा एरिया ऑफ ए स्क्वायर पी क्यू आर एस नाउ व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ एरिया ऑफ ए स्क्वायर रेक्टेंगल सी एरिया ऑफ ए स्क्वायर साइड इनटू साइड या साइड स्क्वायर एंड एरिया ऑफ ए रेक्टेंगल हमने देखा एरिया ऑफ ए रेक्टेंगल लेंथ इनटू ब्रेथ एंड वी नो इन रेक्टेंगल अपोजिट साइड्स आर इक्वल ये x है तो ये भी x ये y तो ये भी y ये y तो ये भी y ये y तो ये भी y ये y ये y ये x ये x ये x ये x ये x ये x अपोजिट साइड्स आर इक्वल नाउ सो एरिया ऑफ फर्स्ट रेक्टेंगल ये रेक्टेंगल का एरिया कैसे आएगा सी दिस इज हाइट दिस इज लेंथ दिस इज ब्रेथ लेंथ इनटू ब्रेथ बट यहाँ पे दोनों सेम है So area of first rectangle, what? Length into breadth, both are same. Plus, now area of rectangle second, area of rectangle second. यहाँ पे length x, breadth y. X into y. Plus area of rectangle third. Length into breadth, x into y. X into y. प्लस रेक्टेंगल फोर लेंथ भी y है ब्रेड भी y है तो लेंथ इंटू ब्रेड सॉल्व करेंगे x x सेम है वेरिएबल तो पावर का एडिशन x प्लस x एक्स स्क्वेर सॉरी x मल्टीप्लाई बाय x एक्स स्क्वेर प्लस x इंटू वाई एक्स वाई प्लस x इंटू वाई एक्स वाई प्लस y इंटू वाई y स्क्वेर अगेन x स्क्वेर प्लस वन एक्स वाई टोटल टू एक्स वाई प्लस y स्क्वेर बट एरिया ऑफ स्क्वेर पी क्यू आर एस कितना था x प्लस वाई ब्रैकेट स्क्वेर
मतलब एक्स प्लस वाई ब्रैकेट स्क्वायर किसके इक्वल है, एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स वाई प्लस वाई। वही फॉर्मूला हम ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं विदाउट मल्टीप्लीकेशन बाय टेकिंग वन स्क्वायर एंड फोर रेक्टेंगल। तो व्हाट इज एरिया ऑफ ए स्क्वायर, साइड स्क्वायर, बट साइड इज व्हाट, एक्स प्लस वाई, एक्स प्लस वाई, एक्स प्लस वाई दो टाइम है, मतलब एक्स प्लस वाई ब्रैकेट स्क्वायर। बट फ्रॉम फिगर अनदर फॉर्मूला क्या होगा, अनदर स्क्वायर का पी क्यू आर एस का फॉर्मूला कैसे आएगा, फोर रेक्टेंगल्स को ऐड करने पर, फोर रेक्टेंगल्स का एरिया ऐड करने पर। और रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, यहाँ लेंथ भी एक्स है ब्रेथ भी एक्स है, एक्स इंटू एक्स, सेकेंड में एक्स इंटू वाई, थर्ड में एक्स इंटू वाई, फोर्थ में वाई इंटू वाई, सॉल्व करेंगे थ्री आएगा, बट दीस आर इक्वल। तो ऐसे हम उसको प्रूफ करेंगे कि विदाउट मल्टीप्लीकेशन एक्स प्लस वाई ब्रैकेट स्क्वायर इसका एक्सपांशन कैसे होता है, एक्स स्क्वायर प्लस टू एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर। इज दैट क्लियर? सेम वे फॉर माइनस, माइनस रहा तो सिर्फ यहां पे माइनस आएगा, बाकी ऑल आर सेम। इज दैट क्लियर ऑल ऑफ यू स्टूडेंट? इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर, एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर। ओके, तो मैंने आपको दो फॉर्मूले लिख के दिया है स्टूडेंट, बोथ आर वेरी इंपॉर्टेंट, इसका यूज आपको ईच एंड एवरी टाइम आपको करना है। ओके, सो इसको एग्जांपल में सॉल्व करके देखेंगे स्टूडेंट कैसे आता है। इंस्टेड ऑफ एक्स और वाई सपोज हम कोई नंबर लेंगे तो कैसे आएगा, नाउ लेट्स से आप उसको बाय टेकिंग एनी नंबर भी ले सकते हैं। सी स्टूडेंट, फॉर एग्जांपल यूजिंग गिवन वैल्यूज टू वेरीफाई द फॉर्मूला ऑफ ए स्क्वायर, आप कोई भी एक फॉर्मूला ले सकते हैं। तो यहाँ पे एक्स और वाई की जगह पर उन्होंने लिया है ए प्लस बी ब्रैकेट स्क्वायर ए माइनस बी ब्रैकेट स्क्वायर। नाउ टेल मी स्टूडेंट कैसे आएगा एक्सपांशन, अभी से काम नहीं, कैसे करना है, दो नंबर प्लस और उसका स्क्वायर है तो कैसे होगा, फर्स्ट का स्क्वायर, फर्स्ट नंबर इज ए, यहाँ पे प्लस है आंसर में प्लस, तीनों का मल्टीप्लीकेशन दिस थ्री, टू मल्टीप्लाई विद दिस मल्टीप्लाई विद दिस टू ए डी, लास्ट में ऑलवेज प्लस देन इसका स्क्वायर। सेम वे ए स्क्वायर हियर माइनस तो हियर माइनस मल्टीप्लीकेशन ऑफ थ्री टू ए डी, लास्ट में ऑलवेज प्लस स्क्वायर ऑफ सेकेंड, स्क्वायर ऑफ फर्स्ट, स्क्वायर ऑफ सेकेंड, इन बिटवीन मल्टीप्लीकेशन ऑफ थ्री विथ साइन, अगर साइन माइनस है तो माइनस हो लेके तीनों का मल्टीप्लीकेशन, प्लस है तो प्लस लेकर तीनों का मल्टीप्लीकेशन, एंड एंड ऑलवेज प्लस। ओके, नाउ सपोज इन दैट स्टूडेंट इफ ए इक्वल टू, यहाँ पे आपने लिया है फाइव एंड बी इक्वल टू थ्री, देन देन व्हाट, सी आपको तो पता है स्टूडेंट, इफ आई राइट दिस इंस्टेड ऑफ ए आई राइट फाइव प्लस इंस्टेड ऑफ बी आई राइट थ्री ब्रैकेट स्क्वायर, एक्चुअली व्हाट इज फाइव प्लस थ्री एट होता है, और एट का स्क्वायर क्या आता है, हम डायरेक्ट करते हैं 64 आता है ना, एट का स्क्वायर एट एट जा 64, लेकिन ये फॉर्मूले से हम लेके देखेंगे 64 आता है नहीं, तो हमारे लिए कैसे करना पड़ता है, फर्स्ट का स्क्वायर, फर्स्ट नंबर इज यूजिंग दिस फॉर्मूला, यहां जो भी रहेगा उसका स्क्वायर, यार फाइव तो फाइव का स्क्वायर, यहाँ पे प्लस प्लस इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन, टू मल्टीप्लाई विथ फाइव मल्टीप्लाई विथ थ्री, लास्ट में ऑलवेज प्लस अब इसका स्क्वायर थ्री का स्क्वायर। ना सॉल्व करो, फाइव स्क्वायर मीन्स फाइव फाइव 25,
हियर प्लस प्लस नाउ डू मल्टीप्लीकेशन फर्स्ट टू फाइव जा तीनों का मल्टीप्लीकेशन टू फाइव जा टेन टेन थ्री जा थर्टी प्लस है प्लस व्हाट इज थ्री स्क्वायर मतलब थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई थ्री थ्री जा नाइन ना सबका एडिशन करो स्टूडेंट ट्वेंटी फाइव थर्टी नाइन नाइन और फाइव फोर्टीन कैरी वन थ्री फोर फाइव सिक्स यस आ गया सिक्सटी फोर है ना बराबर। और हम अगर सिंपल करेंगे तो फाइव प्लस थ्री कितना होता है एट एट का स्क्वायर 64 एंड बाय यूजिंग द फॉर्मूला अगेन 64 मींस आवर आंसर इज करेक्ट तो दिस एक्सपांशन इज करेक्ट। तो यहाँ पे ए और बी डिफरेंट डिफरेंट रहेगा हमें सॉल्व करना है बाय यूजिंग द सेम फॉर्मूला। कैसे एक्सपांशन है सी क्वेश्चन आता है एक्सपांड वहां पे नहीं बोलते कि ये फॉर्मूला लेके यूज करो आपको डिसाइड करना है कि कौन सा फॉर्मूला यूज होगा कौन सा एक्सपांशन यूज होगा। इफ टू नंबर वेदर प्लस हो या माइनस हो टू नंबर होल ब्रैकेट स्क्वायर देन दिस प्लस रहा तो यूजिंग प्लस माइनस रहा तो यूजिंग माइनस इज दैट क्लियर। नाउ ऑन द बेसिस ऑफ दिस नाउ लेट्स सॉल्व सम एग्जांपल ओके। नाउ अगेन आपको ऐसे भी आता है क्वेश्चन सपोज 51 स्क्वायर बहुत सिंपल है हम 51 को 51 से मल्टीप्लाई करते हैं लेकिन क्वेश्चन आता है एक्सपांड बाय यूजिंग फॉर्मूला एक्सपांड बाय यूजिंग फॉर्मूला। तो अब इसको कैसा एक्सपांड करेंगे तो बहुत सिंपल है 51 मींस आई कैन राइट इट एज 50 प्लस 1 ब्रैकेट्स पे 51 को मैं 50 प्लस 1 लिख सकती हूँ स्टूडेंट बिकॉज 50 प्लस 1 इज 51 तो मैंने इसको एक्सपांड किया वन नंबर को टू में ब्रेक किया और सिंपल ब्रेक करना है 51 50 प्लस 1 ना अब यूजिंग फॉर्मूला एक्सपांड ए प्लस बी लेंगे कि ए माइनस बी फॉर्मूला लेंगे इनमें से कौन सा लेंगे प्लस है सो फर्स्ट फॉर्मूला कैसे करना है इसका एक्सपांड एक्सपांशन ऑफ स्क्वायर कैसे होता है फर्स्ट टर्म का स्क्वायर फर्स्ट टर्म इज 50 तो 50 का स्क्वायर यहाँ पे प्लस है प्लस तीनों का मल्टीप्लीकेशन टू मल्टीप्लाई विथ 50 मल्टीप्लाई विथ 1 आखिर में हमेशा ऑलवेज प्लस एंड लास्ट इज 1 स्क्वायर फर्स्ट ना 50 का स्क्वायर मैंने बताया था आपको इनका सिंपल स्क्वायर 5 का स्क्वायर 25 वन जीरो के 20 50 का स्क्वायर इज 2500 5 का स्क्वायर 25 वन जीरो के 20 ना प्लस अब इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन सी 2 वन जा 2 50 टू जा 200 2 5 जा 10 100 होता है ना 50 का डबल 100 और 100 मल्टीप्लाई बाय 1 इज 100 प्लस अगेन व्हाट इज 1 स्क्वायर 1 का स्क्वायर 1 ना सबका ऐड करो सी एडिशन करते वक्त यूनिट के नीचे यूनिट 0 0 1 और फिर यहाँ पे 1 तीनों का एडिशन सो आंसर इज 1 0 5 और 1 6 2 2 6 0 1 सो इन दिस वे वी कैन एक्सपांड 51। तो अब सपोज अगर ऐसे रहा स्टूडेंट 98 ब्रैकेट स्क्वायर है एक्सपांड बाय यूजिंग फॉर्मूला तो हम इसको क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट सी हमें जिसका इजीली हम निकाल सकते हैं स्क्वायर सो 98 आई कैन राइट 100 माइनस 2 98 मीन्स 100 माइनस 2 अब इसको बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला कैसे करेंगे पहले 100 का स्क्वायर माइनस है माइनस तीनों का मल्टीप्लीकेशन 2 मल्टीप्लाई विथ 100 मल्टीप्लाई विथ 2 लास्ट में ऑलवेज प्लस नौ का स्क्वायर 100 का स्क्वायर 1 का स्क्वायर 1 20 के डबल लेंगे 1 रहा तो 2 लेते 2 रहा तो 40 सी 2 के 4 और 1 का स्क्वायर 1 माइनस का माइनस 2 2 जा 2 2 जा 4 4 मल्टीप्लाई विथ 100
400 प्लस 2 का स्क्वायर 4। नाउ यहाँ पे दो प्लस है और एक माइनस है, तो पहले इनका एडिशन करेंगे, फिर उसमें से सब्सट्रैक्शन 400। तो कितना आएगा एडिशन? 10,000 और 4, सिर्फ यहाँ पे जीरो की जगह पे 4 आएगा। 10,004, 0 प्लस 4, 4, दिस एज इट इज। नाउ माइनस 400, 10,004 माइनस 400, कैसे होगा स्टूडेंट? 4 माइनस 0, 4, 0 माइनस 0, 0, नाउ हियर 4 में से 10, 0 में से 4 माइनस नहीं होते हैं, यहाँ भी 0 है, तो ये बिकम 0, इट बिकम 10, फिर ये 10 देगा इसको, ये बिकम 9, तो 10 प्लस 6, 4, 6, 9 एज इट इज, सो आंसर इज 9604, 98 का स्क्वायर 9604। डिटेल में आपको बताऊंगी जब हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। इज दैट क्लियर ऑल ऑफ यू स्टूडेंट? समझ में आ गया? So, in this way, we can expand the square. Two number, या अगर one number भी ऐसे रहा, हम इसको convert कर सकते हैं. 51 as 50 plus 1. So, use a plus b bracket square formula. If minus रहा, then use a minus b bracket square. ये दो formula. सिर्फ यहाँ पे a और b की value क्या होगी student? Change होगी. जैसे change होगी, वैसे solve करना है. और स्क्वायर कैसे फाइंड करते हैं? उसी को उसी से मल्टीप्लाई। ओके, नाउ लेट्स मूव टू प्रैक्टिस सेट नंबर व्हाट 50।